अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल अत्तैयार दारुल इलाज बागटावाला। आपका मेज़बान हकीम मोहम्मद रफ़ीक बागटावाला सरगोदा पंजाब से आपसे मुखातब हूँ। आज का जो हमारा मौजू है ये उज़लाती खांसी के बारे में है। उज़लाती खांसी जो है जिसको आम हम खुश्क खांसी कहते हैं, और ये खांसी जो है इसका ताल्लुक फेफड़ों के जरम से है, यानी ये फेफड़ों की बीमारी है। इसमें फेफड़ों में सोजिश, वरम और दर्द होता है। तो जब फेफड़ों में सोजिश बढ़ जाती है तो बहुत ज़्यादा खांसी आती है कि इंसान बार बार खांसता है और दर्द महसूस करता है, जिससे इंसान का चेहरा जो है वो सुर्ख हो जाता है और बाकी इलामात में उसका जो है कारूरा यानी पेशाब वो भी सुर्ख रंग का आता है। और इसके अलावा मरीज को कब्ज़ हो जाती है और मरीज के पेट में हवा रियाह शिकम जो है वो कसरत से हो जाती है और इसकी नबज़ जो है वो मिनशारी और तेज़ तेज़ चलती है। इसके अलावा जिस्म में हल्की हल्की हरारत यानी थोड़ा थोड़ा बुखार भी रहता है और बलगम जो है वो मुश्किल से अखराज पाती है, यानी इंसान खांसते खांसते जोर लगाता है, यानी जोर लगाकर बलगम का अखराज करता है। और बलगम की रंगत जो है वो सब्ज़ और खाकिस्त्री रंग की होती है। तो बाद औक़ात खांसने से फेफड़ों में ज़ख्म हो जाते हैं और बाद औक़ात खांसते खांसते जो है वो फेफड़ों से खून आना शुरू हो जाता है। तो चूंकि सर्दी खुश्की और खुश्की सर्दी का मौसम है और इसमें ये आम वबा और खांसी अक्सर बच्चों को, बड़ों को, हर उम्र के लोगों को हो जाती है। तो इसका इलाज बड़ा आसान है और हर आदमी अपने घर में कर सकता है। इसके इलाज के लिए गुलबांसा 8 हिस्से, सौंफ 3 हिस्से यानी 3 तोला सौंफ और 8 तोला गुलबांसा ये पीस लें, बारीक पाउडर कर लें और 3-3 माशा सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल कराएं तो बड़ी तेज़ी के साथ जल्दी से ये खुश्क खांसी ख़त्म हो जाएगी। और इसमें परहेज़ खुश्क चीज़ें जिस तरह बड़ा गोश्त और अचार और ब्रायलर मुर्ग और दीगर आलू बैंगन और इसके अलावा चने की दाल, पालक यानी जितनी भी खुश्क चीज़ें हैं उन सब से परहेज़ करें और गरम तर चीज़ें इस्तेमाल करें। तो गरम तर चीज़ों के इस्तेमाल करने से बड़ी तेज़ी के साथ खांसी ख़त्म हो जाएगी।